गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की शुरुआत होती है हमारे राधा कृष्णा के साथ। यहाँ पे मैं बेडशीट चेंज कर रही हूँ अपनी। एंड कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे और सभी को मेरी तरफ से जय श्री राम। वैसे मुझे बेडशीट कल चेंज करनी थी बट मैं आज चेंज कर रही हूँ और थोड़ा सा मैं लेट हो गई हूँ अपने बेडरूम को क्लीन करने में, क्योंकि जो मॉर्निंग शेड्यूल होते हैं वो काफ़ी बिजी हो जाते हैं, स्पेशली आफ्टर मैरिड, एक वाइफ के लिए, एक बहू के लिए। और यहाँ पे मुझे सब ऑर्गेनाइज्ड पसंद है, अपने बेडरूम को अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड करना। और मेरी पूजा भी हो चुकी है एंड जो भी लिटिल वर्क होते हैं किचन में वो भी मेरे हो गए हैं मम्मी जी के साथ। एंड यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि मैं अच्छे से यहाँ पे पिलो को सेट कर रही हूँ, क्योंकि मुझे पिलो से डेकोर करना बेड को काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ पे कॉफ़ी कलर मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मैं लास्ट टाइम जब मार्केट गई थी तो वहाँ से ये कुशन एंड ये कवर्स लेके आई थी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैं कैसे सेट कर रही हूँ। एनिवर्सरी है, सो लेट्स सी मैं उनके लिए क्या स्पेशल कर सकती हूँ अभी और क्या मैं डेकोरेट कर सकती हूँ। तो जैसे भी मैं करूँगी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। यहाँ पे मेरे पास कुछ डेकोरेटिव का सामान है, कुछ मम्मी ने भी दिया है। एंड मैं आपको बताना चाहूँगी कि जो ये बैलून्स फुलाना होता है ये इजी बिल्कुल भी नहीं होता है, बिल्कुल भी नहीं। ये बहुत ही स्ट्रगल वाला काम है। जैसे कि आप मेरे को देख सकते हैं, मैं फुला के मेरा जो फेस है वो इतना पेन कर रहा है, बहुत ज़्यादा है। और ये मुझे हंसी भी आ रही है बहुत ज़्यादा, और मैं इंजॉय भी कर रही हूँ इस मोमेंट को, क्योंकि ये इतना फ़नी लगता है। अजीब से साउंड्स वो निकालते हैं बैलून्स। और बट फाइनली काफ़ी सारे बैलून्स मैं फुला लेती हूँ। मैं मस्ती भी करती रहती हूँ साथ के साथ, क्योंकि मस्ती करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है अपने हर एक काम में। एंड मैं ऐसे खेलती रहती हूँ। फिलहाल मैं इतनी ही बैलून्स को फुला पाई हूँ और ये एक जगह टिकते नहीं, मेरे पास तो बात है। अब मैं सोच रही हूँ कि कुछ हम डिफरेंट कलर यूज़ करेंगे। मेरे पास है ये कलरफुल भी है और ग्रीन कलर। तो मैंने जो ग्रीन कलर थी फटाफट से पीछे आप देख रहे हो, मैंने सॉन्ग्स भी चला लिए अरिजीत के, क्योंकि काफ़ी मुझे पसंद था अरिजीत के सॉन्ग्स। तो आप देख सकते हैं कि मेरी बैंड बज चुकी है इन बैलून्स को फुलाने में ही। और मुझे बहुत ज़्यादा हंसी आ रही है, क्योंकि ये इतने वियर्ड साउंड कर रहे हैं कि मैं क्या ही बताऊँ आपको। ये ऐसे साउंड शुरू कर रहे हैं मुझे यहाँ पे मम्मी जी ने मुझे लास्ट ईयर के एनिवर्सरी बैलून्स दे दिए हैं, जो कुछ काफ़ी अच्छे अल्फ़ाबेट हैं और कुछ अल्फ़ाबेट्स फुस हो रखे हैं। और उनको मैंने फुला के अच्छे से टेप करके उनको एटलीस्ट रात तक वो चल जाए, ऐसा मैंने किया है। क्योंकि हम कुछ ज़्यादा ऐसा प्रोग्राम नहीं कर रहे, मेरी भी थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है और इसीलिए हम एक छोटा सा सेलिब्रेशन कर रहे हैं एक। आप देख सकते हैं कि मैं कैसे फुला के इन पे टेप लगा दी, ताकि ये इनकी जो हवा है ना निकल जाए। आज थोड़ा सा बिजी डे है मेरा, क्योंकि सेलिब्रेशन की तैयारी हो रही है और काफ़ी अच्छा फील भी कर रही हूँ मैं, क्योंकि शादी के बाद एक सेलिब्रेशन घर में हो रहा है, तो मुझे काफ़ी अच्छा फील हो रहा है, जिसमें
मैं अपनी साइड से जो भी छोटा सा मम्मी पापा जी के लिए कर पाऊँ उनके लिए वो हम कर रहे हैं। तो या फीलिंग गुड और मैं उनको अच्छा फील करा सकूँ अपने इस छोटे से प्यार से, तो मुझे अच्छा फील होगा। बाकी मुझे भूख भी लगी है, तो मम्मी जी ने गाजर का हलवा बनाया है, तो अभी मैं गाजर का हलवा खाऊंगी, उसके बाद फिर अगेन बैक टू वर्क। सो अब मैं वॉल पे जस्ट ट्राई करूँगी कि कैसे मेरी डेकोरेशन करनी है, उस हिसाब से मैं और बैलून्स को भी चढ़ाऊँगी। फिलहाल मेरी साइड सो आप देख रहे हैं यहाँ पे बैक साइड, यहाँ पे मैं डेकोरेशन एनिवर्सरी का कुछ बैलून्स के साथ करूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं कर रहे हैं, सो लिटिल बिट करती हूँ। और यहाँ पे आप देखेंगे कि मैं गाजर का हलवा खा रही हूँ, मम्मी जी ने कल बनाया था और मुझे एक्चुअली मीठा खाना बहुत पसंद है, तो मैंने कल भी खाया था नाइट में, तो ट्राई। एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग गाजर का हलवा बहुत अच्छा बना है, लुक सो गुड, टेस्ट सो गुड एंड अमेजिंग। तो मैंने सोचा कि काम करते करते खाना भी खा लेते हैं कुछ, क्योंकि वो भी बहुत ज़रूरी है। बाकी मेरी भी थोड़ी हेल्थ ठीक नहीं चल रही है। आज वैसे मैं डॉक्टर के पास जाने वाली थी, बट नहीं जा पाई क्योंकि उसमें टाइम लग जाता है, पेशेंट्स इतने होते हैं कि डॉक्टर भी फ्री नहीं हो पाते हैं। सो आई डिसाइडेड कि हम कल जाते हैं डॉक्टर के पास अर्ली मॉर्निंग। यहाँ पे मैं टाइम देख रही हूँ क्योंकि मुझे आफ्टर डेकोरेशन पापा मम्मी जी के लिए अपनी साइड से कार्ड भी बनाना है। मुझे डेकोरेटिव करना चीज़ों को बहुत अच्छा लगता है, क्रिएटिविटी पसंद है मुझे बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में। अपने बेडरूम को डेकोरेट करना, कोई भी चीज़ें को डेकोरेट करना, ऑर्गेनाइज्ड करना मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। चीज़ें जो होनी चाहिए तो उसी की जगह होनी चाहिए, ऑर्गेनाइज्ड होनी चाहिए, मुझे पसंद है। काफ़ी ऐसे बिखरा हुआ नहीं मुझे पसंद है कोई भी सामान। फटाफट से मैं फिनिश कर देती हूँ गाजर का हलवा, क्योंकि मुझे बहुत सारी तैयारी करनी है। तो मिलते हैं आगे आफ्टर डेकोरेशन। डेकोरेशन मेरी हो गई है, अब वहाँ पे मैं क्विकली सा एक कार्ड बना देती हूँ मम्मी पापा जी के लिए, जो कि ऑलमोस्ट बन भी गया है। आप देख सकते हैं मैंने एक कार्टून कपल्स बनाए हैं और ये रेडी हो जाता है, ये बहुत क्यूट भी लग रहा है। एंड ये फ्रूट केक है जो कि बहुत यम लग रहा है देखने में, आप देख सकते हैं। एंड ये मेरे पापा मम्मी जी जो कि बहुत अच्छे लग रहे हैं, स्वीट भी हैं, बहुत खुश भी हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ बच्चे एनिवर्सरी की जगह हैप्पी बर्थडे बोल देते हैं, ये बहुत काफ़ी फ़नी मोमेंट होता है। इसी प्यार भरे डे के साथ ये व्लॉग ही ख़त्म किया जाता है। एंड मेरे व्लॉग्स को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं कल एक न्यू व्लॉग के साथ।